न्यूज में सुना 20 से ज्यादा बच्चे गए टॉक्सिक सिरप से। कंपनी को पनिशमेंट मिलनी चाहिए। दम। अरे नहीं यार, डॉक्टर को ब्लेम करो। मतलब क्या? कफ सिरप तो प्राइवेट कंपनी बनाती है, अप्रूवल एजेंसीज देती हैं। डॉक्टर का रोल किधर आया? दम। भाई फिर भी डॉक्टर की ही गलती है। पर हर मेडिकेशन मार्केट में आने से पहले सेफ्टी टेस्टिंग और अप्रूवल से गुजरती हैं, तो फिर अकाउंटेबिलिटी कहां गई? दम। लॉजिक छोड़ो, ब्लेम द डॉक्टर। अगर हर लेवल पे चेक होता है, कंपनी, लैब और रेगुलेटर, फिर सिर्फ डॉक्टर कैसे गलत हुआ? दम। भाई ट्रेंड चालू है, डॉक्टर की ही गलती है। ओह समझ गया, आजकल हर प्रॉब्लम का शॉर्टकट डॉक्टर को ब्लेम करो और निकाल दो है। स्मार्ट, फाइनली एक नंबर बात समझ गए।